الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادئ له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين تمام قسم کی تعریف و توصیف بڑائی و کبریائی اس اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک لائق و سزاوار ہے جو ہمارا خالق و رازق اور مالک ہے بعدہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء و رسل پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کے اصحاب پر حاضرین جمعہ رمضان المبارک کا مہینہ الحمدللہ ہمارے سامنے ہے دو چار دنوں کا فاصلہ رہ گیا ہے دعا کیجئے رب العالمین ہم تمام کو صحت و سلامتی کے ساتھ رمضان المبارک تک پہنچائے آمین حضرات رمضان المبارک کا پھر سے ہمارے زندگی میں آنا رب العالمین کا بہت عظیم احسان ہے زندگی میں رمضان کو پانا ایک بہت بڑی سعادت مندی ہے بہت بڑی خوش نصیبی ہے اور بہت بڑی خوشبختی ہے رمضان اگر آ رہا ہے اور رمضان کی ساعتیں رمضان کی مبارک ساعتیں اور لمحات ہم پر سایہ فگن ہونے والی ہیں تو رب العالمین کے اس انعام پر رب العالمین کی اس نعمت پر دل سے اس کا شکریہ ادا کیجئے اور اس کے شکر گزار بن جائیے اور یاد رہے کہ رمضان مبارک کا مہینہ یہ عبادتوں اور ریاضتوں والا مہینہ ہے تو اس میں کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارا زیادہ سے زیادہ ہمارا وقت رمضان میں عبادتوں میں گزرے حضرات کتنے وہ لوگ ہیں جو پچھلے سال رمضان میں ہمارے ساتھ تھے لیکن آج وہ اپنے اعمال کے ساتھ قبروں میں موجود ہیں یعنی وفات پا گئے کیا معلوم کہ ہمارے زندگی کا آخری رمضان ہو تو اللہ رب العالمین نے ہمیں جو یہ موقع دیا ہے ہم اس کی قدر کریں اس کو غنیمت جانیں اور اللہ رب العالمین اس کو غنیمت جانیں اور اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لیں رمضان المبارک کا یہ مہینہ جس میں اللہ رب العالمین درجات کو بلند کرتا ہے گناہوں کو معاف فرماتا ہے اور اللہ رب العالمین جنت کے سارے دروازوں کو کھول دیتا ہے جہنم کے سارے دروازوں کو بند کر دیتا ہے اور سرکش شیاطین کو زنجیروں میں جکڑ دیتا ہے متفق علیہ روایت ہے بخاری مسلم کی متفق علیہ روایت ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذا جاء رمضان فتحت ابواب الجنہ وغلقت ابواب النار وصفدت الشیاطین جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو اللہ رب العالمین جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیتا ہے اور جہنم کے سارے دروازے بند کر دیتا ہے
और सरकश शयातीन को जंजीरों में जकड़ देता है। इतना ही नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके अजर व सवाब के बारे में फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके अजर व सवाब के बारे में फरमाया, अल्लाह फरमाता है एक बंदा रोजा मेरे लिए रखता है और इसका अजर व सवाब मैं ही उसे अता करूंगा। हजरात, हर आमाल के अजर व सवाब पहले ही से मुतय्यन है। अस्सौम भी वान आजिज़ी भी, अस्सौम ली वान आजिज़ी भी, यानी बंदा रोजा मेरे लिए रखता है और उसका अजर व सवाब मैं खुद उसे अता करूंगा। अब सिर्फ रब्बुल आलमीन, इस वक्त किसी को नहीं पता कि रब्बुल आलमीन एक रोजेदार को कितना अजर व सवाब अता करेगा। हजरात, अब सवाल ये है कि इस महीने की खैर बरकत को पाने और हासिल करने के लिए हमने क्या तैयारियां की हैं। हर शख्स मिलने वाले मौके से फायदा उठाता है। जैसे हर चीज का मौसम आता है, सीजन आता है, इसी तरह मुसलमानों के लिए नेकियों का मौसम आ गया है, जिसमें रब्बुल आलमीन की तरफ से मुनादी की जाती है, आवाज लगाई जाती है, या बागी अल खैर अकबिल व या बागी अशर अक्सर। ए खैर को चाहने वाले, ए भलाई को चाहने वाले, भलाई को खैर को पाने के लिए आगे बढ़ो। और या बागी अशर अक्सर, ए शर को चाहने वाले तुम शर और बुराई से बाज आ जाओ। हजरात, हम तमाम को इस महीने की तैयारी करनी चाहिए। इसी तरह सही बुखारी की रिवायत है, अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हुमा रावी हैं, फरमाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, निअमतान मबगूनुन फीहिमा कसीरुन मिनन नास अस्सेहतु वल फराग। दो नियमतें ऐसी हैं जिसके बारे में अक्सर इंसान खसारे में है, घाटे में है, वो दो नियमतें कौन सी हैं? फरमाया सेहत, एक नियमत सेहत की नियमत है, और एक नियमत वल फराग, फारिग वक्त की, यानी वक्त की नेमत है। दो चीजें ऐसी हैं अगर एक इंसान की जिंदगी में आ जाएं तो इंसान कामयाब हो जाता है, और अगर इसमें कोताही हो जाए तो एक इंसान नाकाम होकर रह जाता है। हजरात, आज सेहत है, कल बीमारी, बुढ़ापा आने वाला है, और जब बुढ़ापा आ जाता है तो इंसान मजबूर और लाचार होकर रह जाता है। लिहाजा बुढ़ापा आने से पहले हम इस जवानी की कद्र करें और इस उम्र में नेकियों का अहतमाम करना, यही असल कामयाबी है। इसलिए कि जवानी देखते देखते निकल जाएगी और इसी तरह ये महीना भी देखते देखते निकल जाएगा। हजरात, रमजान एक इम्तिहान है, ये हमें आईना दिखाता है। रमजान हमें हमारे दीनदारी की सतह बताता है, हमें हमारे दीनदारी का लेवल बताता है। जिसके नज़दीक उसका दीन कीमती है, वही इंसान कीमती है। सहाबा किस लिए कीमती थे? इसलिए कि उनके नज़दीक उनका दीन कीमती था। और सोचने की बात तो यह है कि एक आदमी के पास सारे वसायल होने के बावजूद, जबकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जन्नत के सारे दरवाजे खोल दिए, जहन्नम के सारे दरवाजे बंद कर दिए और सरकश शयातीन को जंजीरों में जकड़ दिया, इतना कुछ होने के बावजूद अगर एक शख्स दीनदार ना बन सका तो याद रखिए वो पूरी जिंदगी दीनदार कभी नहीं बन सकता। हजरात, जब हमें ये मालूम है कि हमारे आइडियल और हमारे नमूना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला मजमईन हैं, तो आइए हम देखते हैं कि सलफ़ सालेहीन रमज़ान में कैसे रहते थे और रमज़ान की जो इबादतें हैं उनमें उनका क्या तरीक़ेकार था, उनका क्या तरीक़ा था। और जब हम सलफ़ कहते हैं, सलफ़ सालेहीन कहते हैं, उसमें सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आता है, और फिर इसके बाद पूरे पूरे सहाबा, उसके बाद ताबीन तबे ताबीन, और उसके बाद के लोगों का नाम आता है। हजरात, सहाबा कराम के बारे में एक बात याद रखिए कि सहाबा सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को आगे पहुंचाने वाले नहीं थे, बल्कि उन बातों को पहुंचाने से पहले वो उन बातों के आमिल थे, उन बातों पर अमल करने वाले थे। जब भी कोई बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनते तो सबसे पहले उस पर अमल करते और फिर उस और उसके बाद उन बातों को दूसरों तक पहुँचाने वाले थे। अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं रज़ी अल्लाह अन्हु कि हम 10-10 आयतें याद किया करते थे, 10-10 आयतें याद किया करते थे, और जब तक हम उन्हें अच्छी तरह समझ नहीं लेते, उन पर अच्छी तरह अमल नहीं कर लेते, हम लोग आगे नहीं बढ़ा करते थे। मुहतरम सामईन, रमज़ान में की जाने वाली एक अजीम इबादत तिलावत कुरान मजीद है। तिलावत कुरान है, अमूमी बात तो यह है कि रमज़ान हो या गैर रमज़ान, हमें तिलावत कुरान करते रहना चाहिए, लेकिन रमज़ान में खसूसियत के साथ इसका अहतमाम ज़रूरी है।
इसलिए कि ये कुरान से जुड़ने का महीना है, कुरान से जुड़ने का महीना है। जिनको कुरान मजीद पढ़ना आता है वो पढ़े, एक वो तरावी में सुनकर खत्म करें, दूसरा अपने तौर पर भी पढ़े, और जिनको पढ़ना नहीं आता वो सीखने की कोशिश करें। और याद रहे कि कुरान का पढ़ना जिस तरह इबादत है, कुरान का सुनना भी इसी तरह इबादत है। और अगर कुरान पढ़ना नहीं आता और सीखना भी मुश्किल है, तो कम अज कम तरावी में हाजिरी देकर कुरान जरूर सुन लिया करें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान सुनना ही बहुत पसंद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा उबई बिन काब से फरमाया, ए उबई तुम मुझे जरा सूरह बय्यना तो सुनाओ। उबई बिन काब रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया, ए अल्लाह के रसूल, कुरान तो आप पर नाजिल हुआ है, मैं कैसे आपको कुरान सुना सकता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उबई मुझे जिस तरह कुरान की तिलावत करना पसंद है, मुझे जिस तरह कुरान शरीफ पढ़ना पसंद है, इसी तरह मुझे कुरान सुनना भी मुझे पसंद है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी तरह अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से भी कुरान सुना करते थे। रब्बुल आलमीन फरमाता है, वान अतलुल कुरान फइन्नमा यहतदी लिनफ्सी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझे हुक्म दिया गया कि मैं कुरान की तिलावत करूँ, मैं कुरान की तिलावत करूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे ही कुरान की बहुत तिलावत किया करते थे आम दिनों में, लेकिन जब रमज़ान का महीना आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुसूसियत के साथ कुरान मजीद ये बहुत ज़्यादा तिलावत करते थे, और ख़ासकर रमज़ान की रातों में बहुत ज़्यादा तिलावत करते थे। हत्ता कि आप और जिब्रील अलैहिस्सलाम कुरान का मुदारसा करते, कुरान का दौर करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्रील अमीन को सुनाते, जिब्रील अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाते। मान लीजिए कुरान 23 साल में नाजिल हुआ, 23 साल की मुद्दत में कुरान शरीफ कुरान नाजिल हुआ, तो हर साल जितना कुरान मजीद नाजिल होता, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्रील अलैहिस्सलाम को सुनाते और जिब्रील अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाते, जिब्रील अलैहिस्सलाम आपको सुनाते। और इसी तरह जिस साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ, उस साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकम्मल 2 मरतबा जिब्रील अलैहिस्सलाम को कुरान सुनाया। अब्दुल्लाह बिन अब्बास फरमाते हैं रज़ियल्लाहु अन्हु, सही बुखारी की रिवायत है, वकाना यल्काहु फी कुल्ली लैलतिन मिन रमज़ान। आप फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान की रातों में कुरान का दौर करते यानी कसरत से तिलावत किया करते थे। इस बात की तरफ इशारा करते हुए 8वीं सदी हिजरी के मशहूर आलिम दीन इब्न रजब हम्बली रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि इस हदीस की रोशनी में हमें ये बात मालूम होती है कि रमज़ान की रातों में बिलखसूस कुरान मजीद की तिलावत करना एक मुस्तहब अमल है। इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्रील अलैहिस्सलाम को रमज़ान की रातों में कुरान मजीद सुनाया करते थे, और रमज़ान की रातों में कुरान मजीद की तिलावत करना, खासकर रात में तिलावत करना ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसलिए भी कि दिन में आदमी मसरूफ़ होता है और रोज़े की हालत में भी रहता है, और इसी तरह उसे दूसरे कामकाज भी होते हैं, तो बेहतर है कि वो रात में कुरान की तिलावत करे। और रब्बुल आलमीन सूरह मुज़म्मिल फरमाता है, इन्न नाशियतल लैल ही अशद वक़्अ व अक़्वा मुक़ीला, कि रात का वो वक्त तदब्बुर और तफक्कुर के लिए बहुत बेहतर है, यानी समझ बूझ के लिए बहुत बेहतर है। तो लिहाजा अपने वक्त की कदर करें, अपनी रात को अपनी रातों को ज़ाया ना करें, अपनी रातों को होटलों और सड़कों पर ज़ाया ना करें। तरावी से फौरन घर के लिए निकल जाएं, तरावी के बाद फौरन घर के लिए निकल जाएं, कुछ देर आराम करना चाहते हैं तो आराम कर लें, फिर इसके बाद कुछ देर ही सही, आधा पौना घंटा ही सही, बैठ कर संजीदगी के साथ कुरान मजीद की तिलावत करें। अपने अहले खाना को इसकी तलकीन करें, अपने घर वालों को भी इसकी तलकीन करें कि वो भी इसकी कुरान मजीद की तिलावत करें, और दूसरों को सुने भी और दूसरों को सुनाएं भी। इसी तरह सहाबी रसूल अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है कि आम दिनों में ये कुरान की बहुत ज़्यादा तिलावत करते, यहाँ तक कि 7 दिनों में 1 मरतबा कुरान मुकम्मल ख़त्म कर लेते तिलावत करके, और जब रमज़ान का महीना आता तो इससे कहीं ज़्यादा, यहाँ तक कि 3 दिन में मुकम्मल कुरान ख़त्म कर लिया करते थे। अल्लाह इसी तरह इमाम मालिक रहिमहुल्लाह के बारे में आता है कि जब रमज़ान का चांद नज़र आता तो दरस कुरान दरस हदीस के हल्के बंद कर देते, तालीम व तअल्लुम का सिलसिला ख़त्म कर देते, पढ़ने पढ़ाने के सिलसिले को रोक देते, और कहते ये महीना ज़्यादा तरबियत का महीना है,
रमजान में हर शख्स को अपने जात पर तवज्जो देनी चाहिए, अपने जात को बनाने, अपने जात को सवारने, अपने आप को जहन्नम की आग से बचाने और अपने दिलों में अल्लाह रब्बुल आलमीन का तक्वा पैदा करने की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। और अब्दुल्ला बिन हकम रहिमहुल्लाह, जो इमाम मालिक रहिमहुल्लाह एक खास तिलमीज़ हैं, खास शागिर्द हैं, फरमाते हैं कि इमाम मालिक रहिमहुल्लाह को जब भी मैं कभी रमज़ान में देखता तो आपके हाथों में सिर्फ कुरान नज़र आता, हमेशा कुरान की तिलावत करते रहते। लिहाजा हमें भी चाहिए कि हम इस महीने गनीमत जाने और ज़्यादा से ज़्यादा कुरान मजीद की तिलावत करें। फिर इसी तरह रमज़ान में की जाने वाली एक और इबादत सदका व खैरात करना है। गरीबों की हमदर्दी को अपने दिलों में पैदा कीजिए। रमज़ान का बहुत बड़ा सबक है गरीबों की हमदर्दी, गरीबों के मसाइल से दिलचस्पी। और रमज़ान जब ख़त्म भी होता है तो सदका फितर पर ख़त्म होता है, यानी गरीबों को देना, गरीबों को खिलाना। हज़रात, रमज़ान का बहुत बड़ा सबक है गरीबों से हमदर्दी करना। और असलाफ का जूद व सखा, असलाफ का खर्च करना, गरीबों और मिस्कीनों पर खर्च करना आम दिनों के मुकाबले रमज़ान मुबारक में बहुत ज़्यादा खर्च करने वाले थे, बहुत ज़्यादा लुटाने वाले थे। अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं, सही बुखारी की रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजवदुन्नास बिल खैर थे, यानी लोगों में सबसे ज़्यादा खर्च करने वाले, लोगों में सबसे ज़्यादा लुटाने वाले, लोगों में सबसे ज़्यादा गरीबों और मिस्कीनों और मोहताजों को देने वाले। यहाँ तक कि लोग कहा करते थे, बहुत से लोग कहा करते थे अपने कबीले वालों से, कहते अरे लोगों इस्लाम कबूल कर लो, मोहम्मद तुम्हें इतना देंगे कि तुम्हारे पास रखने के लिए जगह नहीं होगी। हजरात, हर शख्स के अंदर देने का जज्बा होना चाहिए। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रमज़ान मुबारक में खर्च करना एक तेज़ हवा की मानिंद होता। और सिद्दीक़ अकबर के बारे में आता है रज़ियल्लाहु अन्हु के इतना खर्च करते, इतना लुटाते, गरीबों और मिस्कीनों में इतना खर्च करते कि एक मरतबा ऐसा हुआ कि वो खुद भूख की वजह से बाहर निकल गए। घर में कुछ सामान नहीं जिसे खाकर अपना पेट भर लिया जाए, सब अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह में लुटा दिया, सब अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह में खर्च कर दिया। इसलिए कि ये लोग आखिरत वाले थे, ये लोग दुनिया नहीं चाहते थे, ये लोग आखिरत चाहते थे ये लोग। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है वमा अनफक्तुम मिन शयइन फहुवा युख्लिफुहु, जो कुछ भी तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह में खर्च करते हो वो अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें उसका पूरा बदला अता करेगा। इस आयत की शरह में सलाउद्दीन यूसुफ रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि मुमकिन है अल्लाह रब्बुल आलमीन इसका बदला हमें दुनिया ही में अता कर दे, और आखिरत में तो यकीनी तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इसका बदला ज़रूर अता करेगा। फिर इसके बाद हदीस कुदसी फरमाते हैं अनफिक अलैह, रब्बुल आलमीन फरमाता है ए बंदे तू खर्च कर, अनफिक अलैह मैं तुझ पर खर्च करूंगा। और सहाबा कराम के बारे में आता है रज़ियल्लाहु अन्हु, वो मुहाजिर सहाबा जिन्होंने मक्के से हिजरत किया, मक्के से बगैर साजो सामान, अपने रिश्तेदारों के बगैर, अपने बीवी बच्चों के बगैर जिन्होंने हिजरत किया, मदीना आए तो देखा अंसार सहाबा गरीबों और मिस्कीनों में सदका व खैरात कर रहे हैं और उनसे नेकियों में आगे बढ़ जा रहे हैं। तो वो लोग जिनके पास खुद खाने के लिए कुछ नहीं था, बाजारों में जाते और मेहनत और मजदूरी करते, शाम तक जो आमदनी होती वो गरीबों और मिस्कीनों को दे देते, गरीबों और मिस्कीनों पर खर्च कर देते। लिहाजा तो हमें भी चाहिए कि हम इस महीने वो गनीमत जाने और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें जो नवाजा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें जो इस्तेदात दी है, हम उसके बकदर गरीबों और मिस्कीनों में खर्च करें। हजरात, फिर इसी तरह रमज़ान मुबारक की एक और इबादत जिसे क़ियामुल्लैल कहते हैं, तरावीह कहते हैं, आज इसकी शक्ल अलग है, हम इसे ईशा की नमाज से फौरन अदा करते हैं, हरमैन और पूरे सारे दुनिया का माहौल यही है, लेकिन सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में सहाबा रात में इसे अदा करते थे, रात में नमाजें पढ़ते थे, बड़ी लंबी लंबी नमाजें पढ़ा करते थे। शुरू में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को 3 दिन मुसलसल नमाजें पढ़ाई, उसमें से एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज तक पढ़ाई, और फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलहदगी इख्तियार कर ली, अलहदा हो गए, और सहाबा को कहा आप लोग अपने तौर पर अपने घरों में पढ़ लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का खदशा था कि कहीं सहाबा के ये शौक और ये जज्बे को देखकर अल्लाह रब्बुल आलमीन इस चीज़ को मेरी उम्मत में फ़र्ज ना कर दे,
اس ڈر سے اللہ رب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو کہا کہ آپ لوگ اپنے طور پر اپنے گھروں میں نمازیں ادا کر لیں۔ بعض صحابہ اپنے بیوی بچوں اپنے اہل خانہ کا ادا کر لیتے، بعض صحابہ اپنے دوست و احباب کے ساتھ مل کر ادا کر لیتے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا، 2 سال خلافت کرے، پھر اس کے بعد عمر رضی اللہ عنہ کا جب دور آیا تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر کے دور میں رضی اللہ عنہ جب رمضان کا مہینہ آیا تو انہوں نے دیکھا کہ لوگ ٹولیوں میں نماز پڑھ رہے ہیں، 5-10 کی صورت میں نماز پڑھ رہے ہیں، تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب کو ایک امام پر جمع کر دیا اور ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سب کا امام بنایا، جن کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تمہیں قرآن سیکھنا ہے تو تم ابی سے قرآن سیکھو، اور جن کے بارے میں اللہ رب العالمین نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا اے اللہ کے رسول آپ ابی سے قرآن سیکھیے۔ تو لہٰذا قیام اللیل کی بہت فضیلت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جس نے قیام کیا رمضان المبارک میں تراویح کی نماز پڑھی، قیام اللیل کیا ایمان و احتسابا ایمان کے ساتھ ثواب کی نیت سے جس نے قیام کیا غفر له ما تقدم من ذنبه، اللہ رب العالمین اس کے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ حضرات آج یہ دیکھا جاتا ہے کہ شروع کے 8-10 دنوں میں ہماری مسجدیں بھری رہتی ہیں، اس کے بعد خالی ہو جاتی ہیں، جبکہ یہ غلط ہے۔ اللہ رب العالمین نے ہمیں یہ موقع دیا ہے، ہم اس کو غنیمت جانیں، ہم اس کو غنیمت جانیں، غنیمت جان کر اس میں زیادہ سے زیادہ اللہ رب العالمین کی عبادت کریں۔ اسی طرح ایک اور بات یہ ہے کہ ہم اپنے زبانوں کی حفاظت کریں، اپنے زبانوں کی حفاظت کریں، جھوٹ سے غیبت سے بچیں۔ ایسا نہیں کہ ہم عام دنوں میں جھوٹ بول سکتے ہیں، جیسا کہ ہم عام دنوں کے مقابلے رمضان میں ہم نیکیوں میں آگے بڑھ جاتے ہیں، اسی طرح ہم رمضان کے مہینے میں بھی ان گناہ اور معاصی کے کام سے بچے رہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، ابو ہریرہ فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ من لم یدع قول الزور، آپ فرماتے ہیں من لم یدع قول الزور، الزور یعنی ایک بناوٹی چیز یعنی جھوٹ بولنا، جھوٹی گواہی دینا، جھوٹ لکھنا یا جھوٹی بل وغیرہ بنانا، سب کچھ اس میں شامل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک شخص جو رمضان میں بھی جھوٹ بولنے سے باز نہیں آتا، رمضان میں بھی جھوٹ بولتا ہے، تو اللہ رب العالمین کو اس شخص کی کوئی حاجت نہیں کہ وہ شخص رمضان میں کھانا پینا چھوڑ دے۔ ایک شخص جو رمضان میں بھی جھوٹ بولنا نہیں چھوڑتا تو رب العالمین کو اس کے روزے کی کوئی ضرورت نہیں، کوئی حاجت نہیں۔ عمر بن خطاب فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ، مسنف ابن شیبہ کی حدیث ہے، فرماتے ہیں کہ روزہ یہ نہیں کہ آدمی صرف کھانا پینا چھوڑ دے، بلکہ اس کی آنکھ کا بھی روزہ ہے کہ وہ غلط نہ دیکھے، اس کے ہاتھ کا بھی روزہ ہے کہ غلط کام نہ کرے، اس کے کان کا بھی روزہ ہے کہ غلط نہ سنے، اس کے پیر کا بھی روزہ ہے کہ برائی کی طرف آگے نہ بڑھے۔ پھر اس کے بعد فرماتے ہیں کہ کھانا پینا چھوڑنا، بھوکے پیاسے رہنا تو بہت آسان کام ہے، اگر آدمی کو 2 وقت کی روٹی نہ ملے تب بھی وہ بھوکا پیاسا رہ جاتا ہے، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ آدمی اپنے جسم کے اعضاء کو قابو میں رکھے، آدمی اپنے جسم کے اعضاء کو کنٹرول میں رکھے۔ اسی طرح صحیح مسلم کی حدیث ہے، ابو ہریرہ فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی روزے کی حالت میں جب ہوتا ہے تو بعض چیزیں نہ کرے، اس میں کیا ہیں؟ اپنے بیوی سے ازدواجی تعلقات قائم نہ کرے، پھر اسی طرح فسق و فجور کے کام نہ کرے، اور یہاں تک کہ جب کوئی شخص اس سے گالی گلوچ کرتا ہے، اس سے لڑائی جھگڑا کرتا ہے، تو اس سے کہہ دے کہ بھائی میں روزے سے ہوں، صرف اتنا کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں۔ محترم سامعین، ہم سب کو چاہیے کہ ہم ان تعلیمات کو اپنائیں، تو اللہ رب العالمین نے ہمیں جو موقع دیا ہے ہمیں سو غنیمت جانیں۔ پھر اسی طرح ایک اور بات یہ ہے، اور دیکھا یہ جاتا ہے کہ رمضان کے آخری عشرے میں تاخراتوں میں زیادہ زیادہ عبادت کرنے کے بجائے لوگ عید کی خریداری مشغول ہو جاتے ہیں۔ رب العالمین ان تاخراتوں کے بارے میں فرماتا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر، یہ راتیں 1000 راتوں سے افضل ہیں، یہ راتیں 1000 راتوں سے بہتر ہیں۔ حضرات میں یہ نہیں کہتا کہ آپ عید میں اچھے کپڑے نہ پہنیں، آپ عید میں اچھا نہ کھائیں، لیکن خدا راہ اللہ کے واسطے آپ ان چھوٹی چیزوں کے لیے ان قیمتی لمحوں اور ان قیمتی راتوں کو ضائع نہ کریں۔
قیمتی راتوں کو ضائع نہ کریں بلکہ اپنی خریداری کو رمضان سے پہلے ہی سمیٹ لیں۔ اور یاد رہے کہ حقیقی عید تو صرف اسی کی ہوگی جس نے رمضان مبارک کے مہینے و غنیمت جانا ہوگا، رمضان مبارک کے مہینے و غنیمت جانا ہوگا اور زیادہ حد اس میں عبادت کی ہوگی، اللہ رب العالمین کی زیادہ حد عبادت کی ہوگی، تلاوت قرآن زیادہ تلاوت قرآن کیا ہوگا، قیام اللیل کیا ہوگا، صدقہ و خیرات کیا ہوگا۔ حضرات تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس مہینے و غنیمت جانیں، کیا معلوم کہ ہماری زندگی کا آخری رمضان ہو، رب العالمین نے ہمیں جو موقع دیا ہے ہم اس موقع کو غنیمت جانیں اور زیادہ اپنا وقت عبادتوں میں گزاریں اور رمضان کا استقبال جوش عمل سے کریں، جوش عبادت سے کریں اور زیادہ رمضان میں اپنے آپ کو مشغول رکھیں۔ دعا ہے رب العالمین سے، رب العالمین ہم سب کو اس مہینے و غنیمت جان کر اس میں زیادہ اللہ رب العالمین کی عبادت کرنے اور عبادتوں میں مشغول رہنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ رب العالمین جو شخص بیمار ہیں، جو لوگ بیمار ہیں، پریشان حال ہیں، ان کی پریشانیوں کو دور کر دے اور جو وبا پھیلی ہوئی ہے رب العالمین سب کو محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین وما علینا البلاغ المبین۔